नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शेखर। आप देख रहे हैं डिजिटल सोल स्टार्ट। इस वीडियो के अंदर मैं पोको X2 एंड Redmi Note 9 Pro Max ये दोनों हैंडसेट के बीच साउंड टेस्ट करने जा रहा हूं। तो देखते हैं किसका साउंड ये पे हमें बेहतर सुनने को मिल जाता है। तो दोनों फोन ये पे आप देख सकते हैं, ये पोको X2 एंड ये Redmi Note 9 Pro Max। तो फर्स्ट ये पे हम 10% पे सुन के देखते हैं कैसा साउंड ये पे हमें सुनने को मिलता है। अब Redmi Note 9 Pro Max के अंदर सुन के देखते हैं। ऑब्वियसली 10% पे दोनों का ही साउंड बहुत ही लो है, बट स्लाइटली मुझे ज्यादा सुनने को मिला, स्लाइटली लाउड सुनने को मिला Redmi Note 9 Pro Max के अंदर। अब 50% पे देखते हैं पोको X2 के अंदर। वॉल्यूम 50%। अब 50% साउंड पे दोनों के साउंड ही बेहतर थे, बट अगर मीटर की बात करती पे मैं मीटर फॉलो कर रहा था, ये पे 51 मैक्सिमम साउंड डेसिबल गया और ये पे 57 तक मैक्सिमम साउंड डेसिबल गया। तो 50% साउंड में भी लाउड साउंड हमें देखने को मिल जाता है Redmi Note 9 Pro Max के अंदर। अब 100% पे सुन के देखते कैसा साउंड ये पे हमें सुनने को मिलता है। तो 100% वॉल्यूम पे मैक्सिमम साउंड ये पे टच कर लिया पोको X2 ने 76.5। अब देखते हैं Redmi Note 9 Pro Max कैसा टच कर लेता है। वॉल्यूम 100% प्ले। अब फाइनली 100% वॉल्यूम पे गेम थोड़ा सा ये पे पलट गया। Redmi Note 9 Pro Max 71-72 तक मैक्सिमम डेसिबल ये पे पहुंच पाया, वहीं पे पोको X2 76 तक पहुंच गया था। अब मैक्सिमम 100% वॉल्यूम पे क्लियर विनर पोको X2। अब दोनों के अंदर ही एक साथ साउंड रिकॉर्ड करके देखते हैं किस तरीके का साउंड क्वालिटी इसके माइक्रोफोन से ये रिकॉर्ड कर पाता है। तो ये जो साउंड क्वालिटी आप सुन सकते हैं, ये मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ पोको X2 एंड Redmi Note 9 Pro Max स्मार्टफोन के इंटरनल माइक से, एंड दोनों के अंदर ही मैं ये पे हाई क्वालिटी पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो आप समझ सकते हैं इसका हाई क्वालिटी का क्वालिटी यहाँ पे हमें कैसा सुनने को मिल रहा है। एंड अगर आप किसी और स्मार्टफोन के साथ इसका कंपैरिजन वगैरह साउंड के अंदर देखना चाहते हैं तो मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। और इस वीडियो में टोटल लाइक टारगेट है 680 लाइक। तो इन फ्यूचर ऐसे ही वीडियो देखने के लिए इस वीडियो की लाइक टारगेट को आप जल्दी से कंप्लीट कर दीजिए। 680 ओनली इस वीडियो टोटल लाइक टारगेट है। अब इसको प्ले कर लेते हैं पोको X2 के अंदर 100% वॉल्यूम पे। तो ये जो साउंड क्वालिटी आप सुन सकते हैं, ये मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ पोको X2 एंड Redmi Note 9 Pro Max स्मार्टफोन के इंटरनल माइक से, एंड दोनों के अंदर ही मैं ये पे हाई क्वालिटी पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो आप समझ सकते हैं इसका हाई क्वालिटी का क्वालिटी यहाँ पे हमें कैसा सुनने को मिल रहा है। एंड अगर आप किसी और स्मार्टफोन के साथ इसका कंपैरिजन वगैरह साउंड के अंदर देखना चाहते हैं तो मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। और इस वीडियो टोटल लाइक टारगेट है 680 लाइक। तो इन फ्यूचर ऐसे ही वीडियो देखने के लिए इस वीडियो की लाइक टारगेट को आप जल्दी से कंप्लीट कर दीजिए। 680 ओनली इस वीडियो टोटल लाइक टारगेट है। अब Redmi Note 9 Pro Max के अंदर 100% वॉल्यूम पे। तो ये जो साउंड क्वालिटी आप सुन सकते हैं, ये मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ पोको X2 एंड Redmi Note 9 Pro Max स्मार्टफोन के इंटरनल माइक से, एंड दोनों के अंदर ही मैं ये पे हाई क्वालिटी पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो आप समझ सकते हैं इसका हाई क्वालिटी का क्वालिटी यहाँ पे हमें कैसा सुनने को मिल रहा है। एंड अगर आप किसी और स्मार्टफोन के साथ इसका कंपैरिजन वगैरह साउंड के अंदर देखना चाहते हैं तो मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। और इस वीडियो टोटल लाइक टारगेट है 680 लाइक। तो इन फ्यूचर ऐसे ही वीडियो देखने के लिए इस वीडियो की लाइक टारगेट को आप जल्दी से कंप्लीट कर दीजिए। 680 ओनली इस वीडियो टोटल लाइक टारगेट है। अब रिजल्ट तो ये पे आप ऑब्वियसली समझ सकते हैं, क्योंकि पोको X2 के अंदर हमें बहुत ही बेहतर लाउड साउंड सुनने को मिल गया
बट पता नहीं क्यों Redmi Note 9 Pro Max के अंदर बहुत ही ज़्यादा लो साउंड लेवल सुनने को मिल गया, बहुत ही ज़्यादा लो साउंड ये पे हमें सुनने को मिल गया। एंड ऑब्वियसली जब रिकॉर्ड हो रहा था वो पे ग्राफ जो हो रहा था उसके अंदर ग्राफ पे भी बहुत ही ज़्यादा लो ग्राफ हमें देखने को मिल गया Redmi Note 9 Pro Max के अंदर। बट अच्छी तरीका लाउड साउंड के अंदर अच्छी तरीका नॉइज भी हमें सुनने को मिल गया Poco X2 के अंदर। बट Redmi Note 9 Pro Max के अंदर उतना ज़्यादा नॉइज ये हमें सुनने को नहीं मिला। अब दोनों के अंदर एक वोकल वीडियो टेस्ट करके देखते हैं कि इसका साउंड क्वालिटी लाउडनेस वगैरह हमें बेहतर सुनने को मिल जाता है इन दोनों फोन में से। तो 10% वॉल्यूम पे बहुत ही ज्यादा लो साउंड सुनने को मिल जाता है, तो 30% वॉल्यूम कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शाहिद, आप देख रहे हैं डिजिटल सोल स्टार्ट। 5000 mAh बैटरी, 64 मेगापिक्सल कैमरा, 4K रिकॉर्डिंग, स्नैपड्रैगन 730G। अब Redmi Note 9 Pro Max के अंदर वॉल्यूम सेम 30%। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शाहिद, आप देख रहे हैं डिजिटल सोल स्टार्ट। 5000 mAh बैटरी, 64 मेगापिक्सल कैमरा, 4K रिकॉर्डिंग, स्नैपड्रैगन 730G चिपसेट के साथ आ रहा है ये Redmi Note 9 Pro Max स्मार्टफोन। इसके बारे में सब कुछ जानने के लिए वीडियो को देखते रहिए। और ये कोई रिव्यू यूनिट नहीं है, ये रिटेल यूनिट है। मैंने खुद के पैसे से अमेजन से जाके बाई किया, तो कोई जेन्युइन ओपिनियन इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा इस चैनल पे। तो फिर से 30% वॉल्यूम पे सबसे ज्यादा लाउड साउंड ये हमें सुनने को मिल गया Redmi Note 9 Pro Max के अंदर। अब वॉल्यूम कर लेते हैं 50% प्ले। बॉक्स पे और कुछ देखने को नहीं मिलता, तो इसको साइड में रखते हैं और फोन की तरफ फोकस करते हैं। तो रैप के अंदर ये जो ब्लडी सा लुक है ये देखने में सच में ऑसम लगता है। एंड पीछे का स्टिकर वगैरह ये पे हटा लेते हैं। तो ये है कंप्लीट फोन। ये पे आप देख सकते हैं, दिखने में बहुत ही ज्यादा मॉडर्न सा लुक लग रहा है, बहुत ही ज्यादा स्टाइलिश लग रहा है। और ये आपको टोटल तीनों कलर वेरिएंट के अंदर देखने को मिल जाएगा, ब्लैक, व्हाइट एंड ये ब्लू वर्जन। Redmi Note 9 Pro Max वॉल्यूम 50%। तो बॉक्स पे और कुछ देखने को नहीं मिलता, तो इसको साइड में रखते हैं और फोन की तरफ फोकस करते हैं। तो रैप के अंदर ये जो ब्लडी सा लुक है ये देखने में सच में ऑसम लगता है। अब 50% वॉल्यूम पे स्लाइटली लाउडनेस वाला साउंड मुझे लगा Redmi Note 9 Pro Max के अंदर, बट स्लाइटली मुझे क्वालिटी वगैरह बेहतर लगा, बेस वाला साउंड मुझे लगा Poco X2 के अंदर। अब वॉल्यूम 100%। ये आपको देखने को मिल जाएगा 6GB 64GB जो ये वेरिएंट है, 6GB 128GB एंड 8GB 128GB। हम फोन को ये पे कर लेते हैं फर्स्ट टाइम बूट और देखते हैं इंटरफेस वगैरह में कैसा देखने को मिलता है। अब Redmi Note 9 Pro Max देखते हैं इंटरफेस वगैरह में कैसा देखने को मिलता है। MIUI 11 के साथ ये आता है। और नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं, इंग्लिश इंडिया। अब ये हो गया फर्स्ट टाइम बूट और चालू होते ही इनका खुद का प्ले स्टोर का ऐड यहाँ पे चालू हो गया। प्ले स्टोर नहीं, हमारा ऐप यूज कर लो। अब जो एप्स ये पे प्री इंस्टॉल्ड रहते हो यहाँ पे आप देख सकते हैं। फिलहाल तो मुझे टिकटॉक वगैरह कुछ भी नहीं दिख रहा है। यहाँ पे एक ऐप है हेलो बोल के, जिसको फास्ट इंस्टॉल कर लेते हैं, बाद में बात करते हैं। अब 100% वॉल्यूम पे मुझे बेहतर साउंड क्लियरिटी के साथ लाउडनेस वाला सब कुछ बेहतर सुनने को मिल गया Redmi Note 9 Pro Max के अंदर, नो डाउट। ये पे कोई डाउट ही नहीं है, Redmi Note 9 Pro Max एक बेहतर क्लियरिटी के साथ लाउडनेस भी प्रोवाइड करता है। तो वोकल टेस्ट के अंदर 100% वॉल्यूम पे आपको Redmi Note 9 Pro Max का साउंड बेहतर सुनने को मिल जाएगा। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके का साउंड क्वालिटी पे हमें सुनने को मिलता है Poco X2 एंड Redmi Note 9 Pro Max के अंदर। इसी तरीके कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो अगर आप इन फ्यूचर भी देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड इस वीडियो की लाइक टारगेट को आप जल्दी से कंप्लीट कर दीजिए।